আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ আল্লাযী খালাকাস সামাওয়াতি ওয়াল আরদা ওয়া জাআলাজ জুলুমাতি ওয়ান নূর সুম্মা আল্লাযীনা কাফারু বিরাব্বিহিম ইয়াদিলুন। হুয়া আল্লাযী খালাকাকুম মিন ত্বীনিন সুম্মা কাযা আজালা وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون والصلاة والسلام على محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ। ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں قرآن ٹی وی پر لائف کیو این اے کا پروگرام۔ مفتی محمد اشفاق آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور یہ پروگرام پیر سے لے کر جمعہ تک اسی وقت نشر ہوتا ہے، اور پروگرام کی ترتیب سے بھی آپ واقف ہیں۔ شروع میں کسی موضوع پر گفتگو ہوتی ہے اور اس کے بعد آپ کے لیے لائیو کالوں کا سلسلہ جاری کیا جاتا ہے۔ سورہ حج کے متعلق ہماری گفتگو چل رہی ہے، آیت نمبر 38 کی تلاوت کی گئی، 38 نمبر کی آیت آج پڑھی گئی ہے۔ اس سے پہلے کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے قربانی کے مقصد کو ذکر فرمایا کہ قربانی کا مقصد تقویٰ ہے، ہم جو قربانی کرتے ہیں اس قربانی کا گوشت اور خون اللہ کو نہیں پہنچتا، دل کا جذبہ اور اخلاص پہنچتا ہے۔ کس نیت کے ساتھ ہم نے قربانی کی ہے یہ اللہ کو پہنچتی ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو قربانی میں نیت اللہ کی رضا ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہو، اور وہ یاد کریں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کیا تھا۔ محبت خداوندی کا ایک عجیب واقعہ دنیا میں جو پیش آیا کہ ایک باپ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری پھیر رہا ہے اللہ کی رضا کے لیے، یہ یاد کریں۔ اور اپنی محبوب چیزوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا آسان ہو جائے اس کے لیے قربانی۔ لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم ہرگز کامل نیکی کو نہیں پہنچ سکتے حتیٰ کہ تم خرچ کرو ان چیزوں کو جن کو تم پسند کرتے ہو، یعنی اپنی محبوبات کو اللہ کے لیے قربان کرنا آ جائے۔ ابراہیم علیہ السلام کو بیٹا بہت محبوب ہے اور قربان کرنے کا حکم دیا گیا۔ اسی طرح ہمارا مال جس سے ہم محبت کرتے ہیں، یا وہ لوگ جو جانوروں کو پالتے ہیں جانوروں سے ان کو محبت ہو جاتی ہے اور پھر اسی جانور کو اللہ کے لیے قربان کرنا ہے۔ بہت سے وہ لوگ ہیں جو قربانی کے ان دنوں میں اپنے مال کی شہرت چاہتے ہیں، اپنے آپ کی شہرت چاہتے ہیں، دوسروں سے مقابلہ چاہتے ہیں، ریس کرتے ہیں، فلاں آدمی نے اتنے ہزار کا جانور لیا ہم اس سے ڈبل کا لیں گے، اس نے اتنے کا لیا ہم اس سے زیادہ کا لیں گے۔ مقصد یہ نہیں، مطلوب یہ نہیں، مطلوب اللہ کی رضا ہے۔ یہ شو آف کرنے کی نیت سے اگر قربانی کر رہے ہیں، اللہ کو پیاری نہیں یہ قربانی۔ ریاکاری کی نیت اگر آ گئی وہ عمل ضائع ہو گیا، بیکار ہو گیا۔ اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا،
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदकातिकुम बिल्मन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युन्फ़िकु मालहू रिआ अन्नासि वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। ए ईमान वालो, अपने सदक़ात को एहसान जता कर तकलीफ़ पहुँचा कर ज़ाय मत करो उस शख्स की तरह जो लोगों को दिखलाने के लिए अमल करता है, हालांकि उसको अल्लाह पर यकीन नहीं, आखिरत पर यकीन नहीं। तो रियाकारी ये एक सबब है, रीज़न है आमाल के ज़ब्त और हब्त हो जाने का। हर काम में इखलास मतलूब है, थोड़ा सा अमल हो लेकिन इखलास के साथ हो। आज जो आयत पढ़ी गई उसके बाद इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल्लज़ीन आमनू, बेशक अल्लाह ताला दफ़ा करते हैं ईमान वालों से, दूर कर देते हैं ईमान वालों से काफिरों को। इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला ख़वानिन कफूर, अल्लाह ताला नहीं पसंद फरमाते खयानत करने वाले और नाशुक्रे को। उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाह अला नसरिहिम लक़दीर। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं 70 आयतों में, 70 आयात में फ़ाफू वस्फ़हू, फ़ाफू माफ़ कर दो, दरगुजर कर दो, खुदिल आफ़ वामुर बिल उर्फ़, 70 आयतों में हुक्म था। मक्की ज़िंदगी में इजाज़त नहीं थी हाथ उठाने की, अब यहाँ पर इजाज़त मिली। उदिन लिल्लज़ीन युक़ातलूना, उन ईमान वालों को इजाज़त दी जाती है कि अब वो हाथ उठाएँ, अल्लाह ताला उनकी मदद पर कादिर है। हालात बदल गए हैं, मक्की ज़िंदगी से अब मदीने के अंदर आ चुके हैं, एक निज़ाम कायम हो चुका है, इसलिए इजाज़त दी जा रही है। और आगे फरमाया कि इजाज़त सिर्फ़ तुम्हारे अमल से नहीं बल्कि अल्लाह की मदद भी साथ में रहेगी। क्यों इजाज़त दी जा रही है? अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैर हक़, इसलिए उन लोगों को जिनको निकाला गया उनके शहरों से, मक्का से निकाला गया था ना हक, इल्ला अन यकूलू रब्बुनल्लाह, सिर्फ इसलिए कि वो कहते थे कि हमारा रब अल्लाह है। वलौला दफ़अल्लाह अन्नास बअदहुम बिबअद, अगर अल्लाह ताला बाज़ लोगों को बाज़ से दफ़ा न करें, लहुद्दिमत सवामिउ वबिउ वसलवातुन, ये सब ढा दी जाएंगी, तोड़ दी जाएंगी, डिमोलिश कर दी जाएंगी। सवामिउ बिउ सलवात और मसाजिद, चार अल्फाज इस्तेमाल किए इबादत गाहों के लिए, जिसमें से दो नसारा के इबादत गाहों के लिए, ईसाइयों की इबादत गाहों के लिए दो लफ्ज़ हैं, एक सवामिउ है जिनको हम कह सकते हैं ईसाइयों की खानकाह, जहाँ पर तारिकुद्दुनिया लोग रहा करते थे, और बिउ जो है ये उनकी इबादत गाहें जिनको हम चर्च कहते हैं, कलीसा कह सकते हैं। सलावात ये यहूदियों की इबादत गाहें, और मसाजिद ये मुसलमानों की इबादत गाहें। सिर्फ आसमानी मजाहिब जिनको अल्लाह ने आसमान से नाजिल किया है, उन मज़हब की इबादत गाहों का ज़िक्र है, आतिश परस्तों की मुशरिकीन की इबादत गाहों का ज़िक्र नहीं आया, क्योंकि वो इबादत नहीं, वो बुत परस्ती है। तो अगर ये हुक्म ना होता तो ये सब इबादत गाहों को वीरान कर दिया जाता, डिमोलिश कर दिया जाता। युद्ध करफ़ी हसमुल्लाह कसीरा, जिसमें अल्लाह का नाम कसरत से लिया जाता है। वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरु, ज़रूर अल्लाह मदद करेंगे उसकी जो अल्लाह के दीन की मदद करेगा। इन्नल्लाह लक़वियुन अज़ीज़, बेशक अल्लाह ताला कुदरत वाला ज़बरदस्त है। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप जानते हैं आपके लिए लाइव कॉलों का सिलसिला जारी किया जाता है। अगर आपके जहन में भी कोई सवाल है, या आप किसी ख्वाब की ताबीर पूछना चाहते हैं, या आप किसी परेशानी का हल चाहते हैं, स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जी, खैरियत से आप? मुझे के 3 साल पहले मुझे ख्वाब आई थी जी। क्या देखा? स्वेद रोशनी नजर आई थी। अच्छा। किसने मेरा नाम पुकारा था।
अच्छा मुझे फिर मैं तो थोड़ा डर गया था, तो फिर उठ गया था नींद से, तो मुझे नहीं मालूम ख्वाब का मतलब क्या था, कौन हो सकता था। तो उसमें कोई शक्ल भी नजर आई या सिर्फ लाइट थी? सिर्फ लाइट नजर आई, स्वेद स्वेद लाइट, व्हाइट लाइट, ठीक है, इंशाल्लाह बता दें। और मेरा नाम उसने मकारा था। जी, ठीक है, ओके सलाम। अस्सलाम वालेकुम। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आप लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वालेकुम वबरकातुहू। तो मुफ्ती साहब कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है, तबीयत खराब है, दुआ करना मेरे बच्चों के अल्लाह लिए, ताला शिफाए कामिला आजिल अता आपको भी फरमाए। अल्लाह सेहत दे। आमीन। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब मेरे छोटे छोटे दो ख्वाब हैं। जी, क्या देखा? मैंने देखा कि पहले तो देखा एक मैं एम्बलोप है मेरा लेटर की तरह ब्राउन कलर का, तो मैं उसको एक प्लास्टिक का सी थ्रू जो एम्बलोप होता है उसके अंदर डाल रही हूँ, उसके सामने बैठी रो रही हूँ अकेली, अपसेट हो परेशान हो। ये तो मैं छोटा सा देखा। दूसरा मैंने आज रात को फिर मैंने देखा सुबह ख्वाब, तो देखा कि मैं किचन में मेरा बेटा है, तो वो बेटा जो है मेरा कुकर गैस जो है ब्राइट न्यू ब्लैक कलर का है, उसका एक साइड पर सिल्वर कलर का उसका डिजाइन बना हुआ है डोर के साथ, उसका दो बटन है उसकी, एक साइड पर ग्रे सिल्वर कलर का बटन है, दूसरे सारे साइड पे सिल्वर कलर का बटन है, बस सिर्फ दो ही बटन होते हैं उसकी, एक मिडल में होता है एक साइड पर होता है। मेरा बेटा उसकी किचन में बशकार खड़ा हुआ है, दो एग्स जो है वो मैं देखी है दोनों साइड पर, लेफ्ट और राइट एग्स जो है दो दिए हुए हैं, तो ऐसे लग रहा है मुझे कि मेरा बेटा कुछ ब्रेकफास्ट या कुछ खाना बनाने की कोशिश कर रहा है, तो अच्छा, मैं उसके साथ बार गली में खड़ी हूँ, तो मैं देख रही हूँ कि जो हमेशा कुकर होता है उसके बटन जो होते हैं फुल होते हैं, लेकिन इस गैस के सिर्फ दो ही बटन थे, और डिफरेंट हैंड जो ग्रे पिच ग्रे था ना, आई एम सॉरी सिल्वर था और ब्लैक कलर था कि कुकर जो है गैस। तो लड़की की उम्र कितनी है? मेरे बेटे की उम्र माशाल्लाह वो 19 है, अच्छा, इज ठीक है, इंशाल्लाह बता दें। 19। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम खुदा हाफिज। वालेकुम। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आप लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब ये बड़े साल पहले से मुझे ख्वाब आया था जी, कि मेरी एक सिस्टर इन लॉ हैं, तो वो मुझे ख्वाब में नंगे नजर आए थे, तो अच्छा, ऐसे घुटनों में नीचे की तरफ मुंह किया, और कोई बात नहीं मैंने की ना, उन्होंने तो ये ऐसे था, बस ये ख्वाब इतना ही था। ये वैसे काफी साल पहले आया था, मैं पूछ नहीं सकी किसी से, तो आप 2-3 दिन पहले आया है। दो मेरी सिस्टर इन लॉ हैं, वो दोनों बहनें भी थी, तो वो दोनों फौत हो गई हैं, तो अच्छा, एक दरवाजा मैं ऐसे खोलती हूँ किसी कमरे का, तो वो छोटी सिस्टर इन लॉ होती है दरवाजे के आगे, मैं उसको छोड़ के तो एक सोफे पर जो बड़ी थी, मैं कहा चलो मैं इनको पहले मिलती हूँ, तो वो ऐसे आम से उन्होंने कपड़े पहने थे, बहुत ग्रे से या पता नहीं बहुत लाइट ग्रीन रंग था, पुराने से कोई कपड़े, सर के ऊपर चादर लेके बैठी ही है। मैं आगे होके ना उसको मिलने लगती हूँ, तो मुझे कहती है खबरदार मुझे ना सारी जिंदगी मेरे साथ बात ना करना, तो अच्छा, बस इतनी ख्वाब थी ये। इसका इंतकाल हो गया तो ये? जी जी दोनों बहनें फौत हुई हैं जो ख्वाब में नजर आई थी, ठीक है, इंशाल्लाह बता दें। तो ये और भी पूछ सकती हूँ छोटी सी हाँ, ख्वाब? बोलो, बताइए। अरे वो मुफ्ती साहब बड़ी पता नहीं क्या बात है, मैं बड़ी दफा अपने आप को ना नंगा देखती हूँ ख्वाब में, अच्छा, तो बस कभी ऐसे नहा रही हूँ या कैसे जा रही हूँ, कभी आधे कपड़े नहीं होते कभी पूरे कपड़े नहीं होते, तो बड़े सालों से ऐसे मुझे ये ख्वाब आ रहा है, तो मुझे समझ नहीं लगती अच्छा, कभी ये होता है कि कि आप जब जा रही हैं ख्वाब में तो कोई आपकी तरफ तवज्जो करता है कि कपड़े नहीं पहने आपने? ऐसा कभी देखा है? ये तो एक दफा ही ऐसे हुआ है, मेरी एक सहेली की अच्छा, भांजी थी, तो वो मैं ख्वाब में देखा, तो मुझे मैं नीचे वाले कपड़े नहीं थे पहने, ऊपर वाले पहने थे, तो मैं ऐसे किसी गली से गुजरी, तो मैं सोचा हो इसने ये नोटिस कर लिया होना है कि पता नहीं ये क्यों ऐसे है, आपने नोटिस तो किया, उसने तो कुछ पूछा मैंने ना? मैंने दिल में सोचा कि इसने ये नोटिस किया है, ये पता नहीं किया, तो
ऐसे मेरे दिल में ख्वाब में ख्याल आया था। अच्छा ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम और एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम जी, जजाकल्ला। मेरा एक छोटा सा ख्वाब है, मुझे नहीं पता कि समुंदर है, मतलब बहुत एरिया में काफी पानी है ना, काफी ज्यादा पानी है। हाँ। तो उसमें से ना काफी बड़े बड़े ऊंट और बहुत बड़े बड़े घोड़े जो है ना वो निकल रहे हैं, दो दो जोड़ा मतलब निकल रहे हैं। अच्छा, तो बस इतना मेरा ख्वाब है जी। और आप वो पानी के बाहर है के अंदर है? पानी से बाहर निकलते हैं वो। और आप कहाँ पर नजर आ रही हैं, अपने आप को कहाँ देख रही हैं? मतलब मैं इधर ही इंग्लैंड में मैं रहती हूँ। लेकिन पानी के अंदर है या पानी के बाहर देखती हैं? पानी से बाहर निकल रहे हैं वो, बाहर निकलते मैं देखती हूँ। ठीक है इंशाल्लाह। और काफी बड़े बड़े ऊंट हैं, बड़े बड़े घोड़े हैं, दो दो जोड़ा जोड़ा ना काफी सारे निकलते हैं, बस इतना मेरा ख्वाब है। ठीक है बताते। ठीक है, अल्लाह वालेकुम सलाम, अल्लाह हाफिज। मज़ीद एक कॉल को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, आपसे बात करके बहुत खुशी हुई है। और दुआ करना पहले, इंशाल्लाह। वो मैं एक ख्वाब देखा है, वो ख्वाब मैंने देखा कि एक बंदा जो हमारा दुश्मन है, बहुत पुरानी दुश्मन, वो उसका मकान बेच रहा है सिख के पास। पहले जन में नहीं आ रहा था ख्वाब के अंदर के वो बंदा क्या कर रहा है, सिख के पास क्यों है। बाद में देखा मैंने, सिख वो तस्वीर ले रहा था मकान का, और मुझे जहन में आया कि वो मकान दुश्मन बेच रहा है मकान सिख के पास। अच्छा। इसका मतलब क्या है ख्वाब का, मैं चाहिए आप बताइए। तो जो आदमी बेच रहा है वो तो आपका दुश्मन है, वो जिसके पास बैठा है सिख वगैरह वो कौन है? वो पता ना अजनबी है, वो दिखा रहा है मकान को। अच्छा, और पीछे से गार्डन से वो तस्वीर ले रहा है सीख, और मेरे जहन में आया कि वो दुश्मन जो है बेच रहा है वो सीख के पास। मैं एक दूसरी तरफ से खरीदी चुप कर। ठीक है इंशाल्लाह बताते हैं। ओके, खुदा दुआ करना। और एक कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम, सब क्या हाल? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है? जी मेरा सर थे, मैंने एक दो ख्वाब सुनाने थे। जी जी। एक ख्वाब तो मैंने देखा है कि जो मेरे मियाँ हैं वो खड़े होके नाच रहे हैं। अच्छा। नाच रहे हैं और वो बड़ी ऊंची ऊंची, बंदा पागल नहीं होता वो, जब वो दौरे पड़ते हैं। हाँ। तो ऊंची ऊंची वो पहले खड़े होके छलांग लगाते हैं और फिर नीचे गद्दे पे लेटे होते हैं, तो उनको खुद ब खुद ही ऊपर तक बहुत बहुत ऊंचा उछलते हैं। अच्छा। तो दूसरा ख्वाब ये था कि मैंने देखा कि मेरी खाला है जो फोत हो गई है, तो उनके घर में एक बड़ा सा दूध का देश का पड़ा हुआ है, उसमें दूध भरा हुआ है। अच्छा। तो मैं उस थोड़ी देर बाद देखती तो दूध का देश का गायब हो जाता। मैं कहती हूँ किधर गया, मेरी बेटी ने दूध पीना था। तो हालांकि नहीं, तुम खाना खिला दो उसको। मैं कहती हूँ सुबह की भूखी है मेरी बेटी। तो उसके बाद ये देखती हूँ कि मेरा बेटा, हालांकि घर बड़े बड़े चकोदरे लगे होते हैं, तो पीले रंग का चकोदरा वो जैसे हाला से छुपा के तो बैग में देता है मुझे, कहता है रख लें। अब अपना जब बैग खोलता है उसमें गले हुए होते हैं वो, खीरा होता है और प्याज, मतलब ताज़ा नहीं होते, फ्रेश नहीं होते। अच्छा जी, तो बस ये ख्वाब थे। तो खाला जो है अभी उनका इंतकाल हो गया, उनके घर आने जाना है? उनको फोत हुए कोई 10-20 साल हो गए। तो उनके घर आना जाना है आपका? नहीं, मैं तो यूके में रहती हूँ, पाकिस्तान में मैं, कोई उनसे लिंक नहीं है। अच्छा ठीक है बताते हैं। अस्सलाम। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद है। ठीक है इंशाल्लाह आपके कॉल ड्रॉप होगी, दोबारा कोशिश कीजिए। सबसे पहले हमारे भाई का एक ख्वाब आया था, उन्होंने बताया, ज़िक्र किया कि सफ़ेद लाइट देखी उन्होंने, ऐसी रोशनी थी और उसमें से इनके नाम को पुकारा गया। देखिए नूर जो है ये हिदायत की तरफ इशारा करता है, आपका नाम लेकर उस लाइट में से जो रोशनी वगैरह आपने सफ़ेदी देखी है, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने आपको हिदायत पर कायम कर दिया, सीधे रास्ते पर आप आ गए, और अभी जिस राह पर चल रहे हैं वो आप लाइट वाले और नूर वाले रास्ते पर हैं। तो अच्छा ख्वाब है, अल्लाह ताला आपको हिदायत पर कायम दायम रखे।
दूसरा हमारी बहन का ख्वाब था कि उन्होंने बताया कि वो देख रही हैं कि एक लिफाफा है ब्राउन कलर का, उसको वो सी थ्रू लिफाफे में डाल रही हैं और रो रही हैं। इसका मतलब ये है कि कोई ऐसी चीज़ है जिसको आप छुपाने जा रही हैं और वो छुप नहीं रही है, कोई ऐब होगी या कोई ऐसी बातें जो आप पसंद नहीं करती कि लोग जाने, आप उसको छुपाने की कोशिश कर रही हैं लेकिन वो ज़ाहिर हो जाती है। दूसरा, जो किचन में बेटा आपने देखा है और किचन के आपने वो देखा कि ऐसा लग रहा है कि वो कुछ खाना वगैरह नाश्ता वगैरह बना रहा है, इसका मतलब ये है कि बेटे को अल्लाह ताला रिज़्क़ अता फरमाएंगे और वह आपकी हेल्प करेगा, घर के कामों में मदद करेगा, घर के अखराजात में वो मदद करेगा, ये इशारा है इस बात की तरफ। और भी बहुत से ख्वाब वगैरह आए हैं और इंशाल्लाह कुछ जवाब भी हैं। एक सवाल का जवाब दे देते हैं। उन्होंने देखा है कि हमारी बहन है, उन्होंने बताया कि उनके ससुर को बहुत अरसा पहले उन्होंने बरहना देखा था। इससे पहले ये ख्वाब बताया था कि जो आदमी किसी को बरहना देखे, नंगा देखे, इसका मतलब ये है कि या तो वो मकरूज़ है कर्ज़े वाला तो उसका कर्ज अदा हो जाएगा, यानी जिसको देखा गया उसका, या ये कि फ़िक्रों में डूबा हुआ है, कोई बीमारी उसको है, वो बीमारी ख़त्म हो जाएगी। जब तक ये कि कोई ये नोटिस न करे कि आपने कपड़े नहीं पहने, वहाँ तक ये ख्वाब अच्छा है। आपने ख़ुद को भी अपने आप को देखा इस तरह पर बग़ैर कपड़े के, तो इसका मतलब भी यही है कि आप में अगर कोई बीमारी है वो दूर हो जाएगी, फ़िक्रें हैं वो ख़त्म हो जाएगी, कर्ज़ा है वो ख़त्म हो जाएगा। दूसरा, जो आपने दो मरहूम बहनों को देखा है जो पुराने कपड़े पहनी हुई है और वो कहती हैं ख़बरदार सारी ज़िंदगी हमसे बात मत करना, इसका मतलब ये है कि उनको इस वक्त ईसाले सवाब की ज़रूरत है। कुछ पढ़कर, कुछ सदका करके, दो रकात नफिल पढ़कर उनको सवाब पहुंचाते रहें, जिसके ज़रिए उनको उनका दर्जा बुलंद होता रहे और उनकी हालत ठीक हो जाए इंशाल्लाह। बाकी आपने अपने ख़ुद को भी जो देखा है बग़ैर कपड़े के, तो उसकी ताबीर भी अच्छी है। जब तक ये कि कोई नोटिस ना करे कि आपके बदन पे कपड़े नहीं हैं, वहाँ तक ये ख्वाब अच्छा होता है। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव Q&A का प्रोग्राम। जो बकिया सवालात हैं उनके जवाबात इंशाल्लाह ब्रेक के बाद दिए जाएंगे। ब्रेक के बाद भी लाइव कॉलों का सिलसिला जारी रहेगा 8 बजे तक। अगर आप भी कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।